हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए हम सीलिंग फैन को टेस्टिंग करना सीखें। सबसे पहले एक सीरीज वायर लेंगे, इसमें सीरीज सप्लाई देके टेस्टिंग करेंगे। एक कॉमन पॉइंट और कंडेंसर पॉइंट को अटैच करेंगे। इसमें 0 बढ़ रहा है और बॉडी अटैच दिखा रहा है कॉमन पॉइंट से। उसके बाद कंडेंसर को हम इसकी कनेक्शन से अलग करेंगे और फिर से टेस्टिंग करेंगे। यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात है, जैसे ही आप ऐसे चेक करोगे तो कंडेंसर को आपस में अटैच करके उसके स्टोर करंट को निकाल लेना। फिर कॉमन और येलो कलर सही है और इसमें कॉमन और ब्लैक कलर बॉडी के साथ अटैच है, इसलिए ये पंखा नहीं चलेगा। इसको ओपन करेंगे। बंद करें। स्टार्टर रॉड के होल्ड में तीनों वायर को बारी बारी से अंदर की तरफ घुमाएंगे। इसमें थोड़ा आपको परेशानी हो सकता है, लेकिन इस वायर को तीनों को उसमें अंदर की तरफ डालना है ताकि वायर सही सलामत रहे जब हम इसको सीलिंग फैन को रिसेंबल करें उस समय। उसके बाद पंखा को उल्टा करके ठोकेंगे। बहुत पंखा आसानी से ओपन हो जाता है, बहुत को बहुत ठोकना पड़ता है। और ये पंखा का जो बाहरी कनेक्शन है वो हिल रहा है, जिसके कारण से ये बॉडी अटैच दिखा रहा है। और इसमें जो वेल्डिंग के समय जो पेपर डला रहता है वो पेपर कहीं कहीं से पूरा निकल गया है, जिसके कारण से भी बॉडी अटैच दिखा रहा है। इसलिए हम इसको कटिंग एक बार चेक करेंगे और सीरीज सप्लाई देके अंदर वाला ठीक है और बॉडी के साथ अटैच दिखा रहा है। बॉडी 60 है। नेक्स्ट वीडियो में फुल प्रोसेस के साथ मोटर वाइंडिंग